हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। मेरे एक नए ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। आज मैंने एक न्यू HDMI केबल ली है। चलो इसको हम अनबॉक्स करते हैं। पास लाओ साक्षी। तो इस HDMI केबल से मैं टीवी को कनेक्ट करूँगा और सिस्टम में जो भी मुझे ब्लॉगिंग करनी होगी वो सारे मैं सिस्टम की स्क्रीन से टीवी के स्क्रीन में कास्ट करूँगा। और देन मैं एक यहाँ पे स्टैंड लगा के अपने आईफोन से वीडियो रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे अपलोड करूँगा। तो काफ़ी बड़ी केबल है। और अच्छे से कनेक्ट हो जाएगी। अब मैं इसको ये मैंने कर दिया लैपटॉप में कनेक्ट। मैंने कर दिया। तो मैं पहले सिस्टम चार्जिंग में लगा दूं क्योंकि मेरा लैपटॉप चार्ज नहीं है, क्योंकि मुझे टेस्ट करना है कि मेरी केबल सही है कि नहीं है। सिस्टम ऑन होगा। मैं इसको लगा रहा हूँ टीवी में। घूम जा ऐसे। गाइज मैंने अपना सिस्टम टीवी से कनेक्ट कर दिया है। अब मैं सिस्टम में कोई पिक्चर्स देखता हूँ। तो यही मेरे टीवी पे भी दिखेगी। तो अब मैं इसी से ये रहा सारा सेटअप। अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच।